तो यार पिछली बार हम लोगों ने ट्राई किया था चिकन पॉपकॉर्न, जिसका स्वाद हम दोनों को काफी ज्यादा पसंद आया। तो आज खाने चलते हैं उसी दुकान पर फ्राइड चिकन लेग पीस। और इस लेग पीस का प्राइस हमको 65 रुपीज पड़ा और इसका साइज काफी बड़ा था। तो चलिए इसको खाते हैं और पता करते हैं कि इसका स्वाद कैसा है। तो यार जब तक ये इसे ट्राई कर रहा है, आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। तो यार इसका स्वाद भी हम लोगों को काफी हद तक ठीक ठाक ही लगा। ऊपर से पूरा क्रिस्पी था, अंदर से चिकन पका हुआ था, लेकिन ठंडा होने के बाद इसमें का क्रिस्पीनेस नहीं रहा।